हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू सिंपल होम टिप्स। दोस्तों, सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस मौसम में कोल्ड, कफ, फ्लू, थ्रोट इन्फेक्शन ये सारी प्रॉब्लम्स काफ़ी कॉमन है। और ऐसे में हम सोचते हैं कि कुछ होम रेमेडीज़ का ही प्रयोग करें तो बेहतर है, और यह सोचना सही भी है। अगर हम मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं तो उनके काफ़ी सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो कि बहुत ही हार्मफुल होते हैं। तो दोस्तों, आज ऐसी ही दो होम रेमेडीज़ मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो कि थ्रोट इन्फेक्शन, कोल्ड, कफ के लिए बहुत ही कारगर है और इसको बनाना भी काफ़ी आसान है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, पहली जो रेमेडी है वह सोर थ्रोट और कफ के लिए है। अगर आपको गले की खराश है और कफ की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो आप इस रेमेडी को यूज कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए बस आपको दो इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता होगी। पहली है अदरक और दूसरी है हनी। दोस्तों, आपको पता ही है कि अदरक की तासीर गर्म होती है और यही वजह है कि इसे सर्दियों में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अदरक शरीर को गर्म रखता है और सर्दी, खांसी, गले की खराश, फ्लू जैसी बीमारियों से हमें बचाता है। और अदरक में एंटीऑक्सीडेंट के प्रॉपर्टीज भी होते हैं जो कि हमारे सांस नली में जो टॉक्सिन्स जमा हो जाते हैं उसको साफ करता है और कफ को बाहर निकालता है। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले मैंने थोड़े से अदरक का छिलका उतार लिया है और उसको ग्रेट कर लिया है और अब इसका हमें जूस निकालना है। इसको ग्रेट करने की बजाय आप मिक्सी में ग्राइंड भी कर सकते हैं और उसको आप ज़्यादा दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ग्रेट किया हुआ अदरक लिया है और अब इसका जूस निकालना है। तो जूस निकालने के लिए यहाँ पर मैंने एक एम्प्टी बाउल लिया है और इसमें अब एक स्ट्रेनर लेना है और स्ट्रेनर में जो ग्रेट किया हुआ अदरक है उसको डाल देना है और चम्मच की मदद से अच्छी तरह से दबा दबा कर अदरक का जूस निकाल लेना है। अदरक का जूस निकालने के लिए आप किसी कॉटन कपड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कपड़े के अंदर अदरक को रख करके और उसको दबा करके भी जूस को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर अब मैंने एक एम्प्टी बाउल लिया है और इसमें 1 टेबलस्पून के करीब अदरक का जूस ले लिया है और अब इसमें इक्वल क्वांटिटी में ही 1 टेबलस्पून के करीब हनी को मिला लेना है। तो यहाँ पर मैंने दोनों की इक्वल क्वांटिटी ले ली है और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लिया है। और ये फ्रेंड्स, जो पहली रेमेडी है ये बन करके तैयार है। अब इसको बताते हैं कि आपको लेना कैसे है। तो आप इस रेमेडी को 1 चम्मच ही आप दिन भर में 3 बार ले सकते हैं। सुबह ले सकते हैं, दोपहर में ले सकते हैं और शाम को ले सकते हैं। और ध्यान रखें कि इसको लेने के बाद कम से कम आधा से 1 घंटे तक पानी ना पिएं। यह रेमेडी एक कफ सिरप की तरह काम करता है और इसको अगर आपको बच्चों को देना है तो इसकी क्वांटिटी हाफ कर दीजिए और आप उसी तरह से दिन भर में 3 से 4 बार दे सकते हैं। दोस्तों, ध्यान रखें कि इस रेमेडी को 1 साल से कम के बच्चे को ना दें, क्योंकि 1 साल से कम के बच्चे को हनी नहीं देना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब दूसरी रेमेडी देख लेते हैं। दोस्तों, यह रेमेडी उनके लिए है जिनको बार बार खांसी आती है, कफ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, चेस्ट में बलगम जम गया है, चेस्ट में कंजेशन हो रहा है। तो आप इस रेमेडी को बना करके और इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस पर एक पतीला चढ़ा दिया है और इसमें अब 1 गिलास पानी डाल देना है। इस पानी में अब 1 चम्मच के करीब ग्रेट किया हुआ अदरक डाल दूंगी। आप ग्रेट किए हुए अदरक की जगह अदरक के छोटे छोटे टुकड़े भी काट करके इसमें डाल सकते हैं। और अब इसमें 1 टुकड़ा दालचीनी का डाल देना है। दोस्तों, दालचीनी हम सभी के किचन में अवेलेबल होता है। यह एक वंडर स्पाइस के नाम से जाना जाता है। इसमें काफ़ी सारे औषधीय गुण होते हैं। किसी भी रेसिपी को स्वादिष्ट बनाने के लिए इसका इस्तेमाल गरम मसाले के रूप में किया जाता है और इसके साथ साथ ही इसमें कई सारे गुण होते हैं। सर्दी खांसी की वजह से जब हमारा गला बैठ जाता है या फिर टॉन्सिल बढ़ जाता है या थ्रोट में इन्फेक्शन हो जाता है, इन सारे प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए यह काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो इस पानी को लो फ्लेम पर 2 से 3 मिनट तक बॉईल होने देना है। तो फ्रेंड्स, अब 3 मिनट हो चुके हैं और अब मैंने गैस को बंद कर दिया है। इसको थोड़ा ठंडा होने देना है। जब गुनगुना रह जाएगा तब इसको छान लेना है।
तो अब यह पानी थोड़ा ठंडा हो गया है, गुनगुना है, तो अब इसको मैंने छान लिया है। इस सिरप को ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए 2 इंग्रेडिएंट्स और मिलाऊंगी। पहला इंग्रेडिएंट है हनी, तो इसमें मैंने 2 चम्मच के करीब हनी मिला दिया है और थोड़ा सा लेमन जूस डाल दिया है। ये चारों चीज़ जो है, जो भी इस पानी में मैंने डाला है, ये सारी चीज़ें कफ, कोल्ड, किसी भी तरह का चेस्ट कंजेशन हो, बलगम को निकालने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो दोस्तों अब मैं बताती हूँ कि इस सिरप को कितनी क्वांटिटी में और कितनी बार लेना है और किन बातों का ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, इस सिरप को आप दिन भर में 3 बार ले सकते हैं और पूरा 1 गिलास ले सकते हैं। तो आप इन बातों का ध्यान रखें कि इसको लेने के बाद आप कम से कम आधा घंटे तक पानी ना पिएं या कुछ ना खाएं। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो इसकी क्वांटिटी हाफ कर दें और बच्चों को भी आप 3 से 4 बार दिन में दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप कफ कोल्ड की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो इन दोनों रेमेडीज में से जो भी आपको आसान लगे आप उसको बना करके और इस्तेमाल कर सकते हैं। आप खुद इस्तेमाल कीजिए और अपना जो एक्सपीरियंस है वो कमेंट बॉक्स में लिख के हमारे साथ शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको आज की वीडियो यूजफुल लगी होगी, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आप पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। इससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो मैं आपसे जल्द ही मिलूंगी एक और यूजफुल वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।